हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ स्तुति और आज का वीडियो जो मैंने बनाया है वो मैंने नी की प्रॉब्लम जिसको हम पेटला फेमरल सिंड्रोम, कॉन्ड्रोमलेशिया, रनर्स नी और जंपर्स नी के नाम से भी जानते हैं पे बेस्ड है। बेसिकली क्या होता है, जब आपको इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो मोस्टली आपके नी से किसी तरह की क्रिकिंग क्रैकिंग साउंड आने शुरू हो जाती है या अनईजीनेस फील होती है जब भी आप स्क्वैट्स करते हैं, लंजेस करते हैं या इन जनरल आप स्टेयर्स पर चढ़ते उतरते हैं, नीचे बैठ के उठते हैं तो आपके नी में प्रॉब्लम होती है। स्पेशली फ्रंट पोर्शन में आपको किसी तरह की अजीब सी अनईजीनेस और स्लाइट पेन फील होता है नी कैप अराउंड, और कभी कभी नी कैप के पीछे भी फील होता है। तो ये प्रॉब्लम मोस्टली आती है आपके मसल्स इम्बैलेंस की वजह से, वीकनेस की वजह से। आपकी स्पेशली अगर आपकी वीएमओ मसल वीक है तब भी ये प्रॉब्लम आती है, और किसी तरह की इंजरीज, रिपीटेटिव मोशंस जिसकी वजह से आपके नी पे अननेसेसरी बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और आपके जो हिप की मसल्स हैं और जो आपकी नी के अराउंड मसल्स हैं वो आपकी नी कैप को प्रॉपरली अलाइन नहीं कर पाती हैं, जिसकी वजह से आपकी जो पेटला है वो बाहर की तरफ, अपने ग्रूव से बाहर की तरफ रोटेट हो जाती है, मूव हो जाती है। और ये सेक्शन हमारा जो होता है, ये सेक्शन हमारा IT बैंड सेक्शन होता है जो कि काफ़ी स्टिफ और टाइट होता है। जब पेटला अपनी ग्रूव से बाहर की ओर रोटेट हो जाती है, मूव हो जाती है, तभी बेसिकली ये प्रॉब्लम आती है। तो अब इस प्रॉब्लम को ठीक करने का, प्रॉपरली क्योर करने के, जनरली तो लोग कहते हैं कि बहुत सारा कोई तरीके हैं नहीं इसके, बट कुछ एक्सरसाइजेस और कुछ स्ट्रेचेस हैं जिनको हम करते रहते हैं, कंटिन्यूसली करते रहते हैं, तो इसको हम बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं और मे बी इसको क्योर भी किया जा सकता है। बट इट विल टेक इट्स ओन टाइम। बहुत डेडिकेशन चाहिए आपको, कंटिन्यूसली रिपीटेडली उन एक्सरसाइजेस, स्ट्रेचेस को करते रहना पड़ता है। जस्ट 20 to 30 मिनट्स पर डे अगर आप इसको देंगे, इस प्रॉब्लम के लिए देंगे, तो ये प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी और आप अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ में, नॉर्मल रूटीन में ईजिली वापस जा पाएंगे। तो इसको ठीक करने के लिए कुछ सप्लीमेंट्स भी हैं जिनको लेने से कुछ फ़ायदा होता है, जैसे कि ग्लूकोसामीन, ग्लूटामीन, बहुत सारे रिकवरी ड्रिंक्स हैं, फ़िश ऑयल्स पिल्स हैं जिनको खाने से काफ़ी हद तक रिलीफ फील होता है। अपार्ट फ्रॉम दिस, जब आप कुछ साइकिलिंग करते हैं या स्क्वाटिंग करते हैं या आप कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस करते हैं तो नी स्लीव्स पहनने की वजह से भी आपको थोड़ा आराम और कंफर्ट फील होता है। बट दीज आर नॉट परमानेंट सोल्यूशन। ये आपको टेम्प्रेरी रिलीफ देते हैं, जब तक आप ले रहे हैं थोड़ा बेटर फील करते हैं, बट अगेन प्रॉब्लम रीअकर करती रहती है। तो अगर इस प्रॉब्लम को, जैसे कि अनईजीनेस, क्रिकिंग क्रैकिंग साउंड, स्टिफनेस, इसको अगर परमानेंटली ख़त्म करना है, क्योर करना है, तो कुछ एक्सरसाइजेस को अपने रूटीन में डालिए और उनको रेगुलर बेसिस पे करिए, तो काफ़ी हद तक इसको ठीक किया जा सकता है और मे बी क्योर किया जा सकता है, और क्योर नहीं तो इसको और डिटेरियोरेट होने से बचाया जा सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेस बताऊंगी। सबसे पहले टॉप मोस्ट इम्पॉर्टेंट है फोम रोलिंग। फोम रोलिंग करने से आपकी नी और हिप्स की सराउंडिंग मसल्स में ईजीनेस आती है, जो उसमें स्टिफनेस होती है फोम रोलिंग के थ्रू उसको हम ईज करते हैं। तो फोम रोलिंग जिनको ये प्रॉब्लम नहीं भी है और वो स्क्वाट्स करते हैं, लंजेस करते हैं, इवन डेडलिफ्ट्स करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, कोई भी रनिंग करते हैं, जंपिंग एक्टिविटीज़ करते हैं, उनको फोम रोलिंग ज़रूर करनी चाहिए इन एक्सरसाइजेस को करने से पहले। तो फोम रोलिंग सबसे पहले मस्ट है। उसके बाद कुछ एक्सरसाइजेस हैं जो कि आपके हिप फ्लेक्सर्स को ओपन अप करने में बहुत हेल्पफुल है, जिसमें क्लैम आता है, क्लैम करना, ब्रिजेस करना, इसके अलावा लेटरल साइड वॉकिंग है, मॉन्स्टर वॉक है। ये सारी एक्सरसाइजेस आप रेगुलरली इंक्लूड करेंगे तो बहुत हेल्प मिलेगा। इसके अलावा कुछ स्ट्रेचेस हैं। स्ट्रेचिंग बहुत सारे लोग इंक्लूड नहीं करते हैं अपनी एक्सरसाइज में, बट इसके लिए आपको कुछ स्ट्रेचिंग्स ज़रूर से अपने वर्कआउट में इंक्लूड करनी पड़ेंगी। लेट्स बिगिन। फोम रोल करना है आपको, फोम रोलिंग करनी है अपने पूरे IT सेक्टर को, IT बैंड सेक्टर को, आपके ग्लूट से लेकर के पूरा नी तक जाना है और थोड़ा सा इंटरनली भी करना है। इंटरनली भी उसको ऐसे फोम रोल करना है। ये आपका IT बैंड सेक्टर हो गया। पूरे क्वाड्स को भी आप कर सकते हैं प्रॉपरली लाइक दिस।
बैंड आपका नी के ऊपर ऐसे रहेगा, हाथ सीधे रखने हैं और ओपन करना है अपने थाई को लाइक दिस एंड देन बंद करना है। ओपन करते वक्त आपकी बॉडी पीछे बेंड नहीं होगी, आपके बस थाई ओपन होंगे एंड देन क्लोज। इसको भी आप 10 टाइम रिपीट कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं तो करिए 1 2 3 एंड देन बैक। ये भी आप 3 सेट्स करिए, 10 का रिपीटिशन करिए, देन 15 का रिपीटिशन करिए, 20 का करिए। इससे भी आपके ग्लूट और नी की मसल्स प्रॉपरली सपोर्ट करेंगी अलाइनमेंट को, आपके पेटेला को अलाइन करने में बहुत हेल्पफुल हो। ग्लूट ब्रिजेस, इसमें आपको जब आपको इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो इसमें ग्लूट ब्रिजेस करते वक्त आप जब ग्लूट ब्रिज बनाएंगे आप स्क्वीज करेंगे अपने ग्लूट्स को इस पोजीशन पे एंड देन ओपन करेंगे अपने लेग्स को लाइक दिस। 10 टाइम्स कर सकते हैं। इनिशियली प्रॉब्लम है तो 5 टाइम्स से भी स्टार्ट कर सकते हैं एंड देन ग्रेजुअली नीचे जाना है। ये आपको 3 सेट्स करने हैं, 10 का ओपन करना है एंड देन बस इतने करने हैं स्टार्टिंग में। बॉडी ऐसी आपकी बेंड रहेगी और आपको लेटरल साइड में वॉक करना है लाइक दिस। अगेन 10 स्टेप्स ईच साइड आपको करने हैं। अगर छोटे 5 के हैं तो आप 6 करेंगे। ओके, बॉडी आपकी हल्की बेंडेड रहेगी, नी हल्के बाहर रहेंगे और इस पोजीशन को मेंटेन करके बैंड के साथ करना है। ये बैंड इजीली ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं, आप ले सकते हैं और अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंगली कलर चूज कर सकते हैं। वॉक करनी है, मॉन्स्टर वॉक के लिए अपने नी के ऊपर बैंड को ऐसे पहनने रहना है, हल्का सा बॉडी आपको बेंड करना है और उसके बाद एक पैर ऐसे आगे जाना है, दूसरा आएगा, देन लाइक दिस। ओके, आपको 10 स्टेप्स लेने हैं, 10 स्टेप्स आगे पीछे करके लेने हैं और 3 सेट्स करने हैं लाइक दिस जाना है। कैन से दैट बहुत सेमी लंजेस करने के लिए आप जो पोज बनाते हो वही पोज करना है। इस पोजीशन में आगे हल्का सा एंड देन नी क्रॉस नहीं करेंगे टो को एंड देन लाइक दिस। कंप्लीट स्ट्रेच करना है एंड देन वापस। ये इससे आपके नी की सराउंडिंग मसल्स और आपके ग्लूट्स की सराउंडिंग मसल्स स्ट्रेंथन होंगी और आपका पेटेला से उसका अलाइनमेंट बहुत प्रॉपर होगा लाइक दिस। इसके भी आप 10 के 3 सेट्स कर लीजिए, दैट वुड बी सफिशिएंट। एक्सरसाइज बॉल लीजिए, नी के लिए स्क्वाट्स करना, सेमी स्क्वाट्स करना बहुत जरूरी है। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं बिना सपोर्ट के, बट सेमी स्क्वाट्स करने हैं, फुल स्क्वाट्स नहीं करने हैं। अगर आपको पेटेला फेमोरल की प्रॉब्लम है, स्टार्टिंग आपको दोबारा से स्ट्रेंथ रिगेन करने के लिए सेमी स्क्वाट्स करने। फॉर दैट ये पोजीशन रहेगी, इससे ज्यादा नीचे नहीं जाना है, बस इतना ही जाना है, देन स्ट्रेट हो जाना है लाइक दिस। 15 के 20 के 3 सेट्स कर सकते हैं और फिर जब आपकी इम्प्रूवमेंट होने लगे तो आपको करना होता है ये टो टच कराना है फ्लोर पे और इसको ऊपर लेके आना है। ये बॉडी का पोस्चर रहेगा आपका। ये नी क्रॉस नहीं करेंगे टो को लाइक दिस, लाइक दिस। टो टच देन स्ट्रेट, टो टच देन स्ट्रेट। दोनों लेग्स में करना है। 10 के 3 सेट्स करिए। को बेंड करना है, तो पीछे पैर ऐसे रहेंगे, आगे का पैर स्ट्रेट रहेगा एंड देन आपको इस पोजीशन को होल्ड करना है। 1 से 2 मिनट्स तक आपको इस पोजीशन को होल्ड करना है। सारी एक्सरसाइजेस दोनों लेग्स में करनी है। मैंने एक लेग में बताई है, टाइम बहुत ज़्यादा ना कंज्यूम हो इसलिए। और इस पोजीशन पे आप 1 मिनट से स्टार्ट कीजिए, देन 2 मिनट्स। ये स्ट्रेच आपको करना ही करना है। ओके, प्रॉपरली बैठना है एंड इस पोजीशन को होल्ड करना है। ये बहुत प्रॉपर अलाइनमेंट आपका नी से आपके ग्लूट्स का प्रॉपर अलाइनमेंट लाने में लाइक दिस। और ये उठेंगे नहीं, ग्लूट्स आपके फ्लोर पे ही रहेंगे, स्लाइड से बेंड होंगे, दैट्स इट। ओके, ये आपकी फर्स्ट स्ट्रेच हो गई। सेकेंड, आपको पैर में इसको ऐसे पहन लेना है, IT बैंड को
इसे पहन करके पैर स्ट्रेट कर लेने हैं एंड देन हाथ सीधे एंड देन साइड में ऐसे स्ट्रेच करना है। रोक सकते हैं तो 1 2 3 एंड देन बैक, 1 2 3 एंड देन बैक। फिर उसके बाद में आपको अपने पैर को 45 डिग्री फुट आपके 45 डिग्री बेंड होंगे एंड देन उसको रेस करना है। अगर इसको करने में ऐसे प्रॉब्लम हो रही है तो नी आप बेंड कर सकते हैं ऐसे एंड देन ऐसे बेंड खोलना है लाइक दिस होल्ड करना है 1 2 3 एंड देन बैक। आप 1 2 वेट करिए, ये नहीं हल्का स्लाइटली बेंड कर लीजिए, पूरा लॉक मत करिए, हल्का बेंड कर लीजिए और फिर इसको करिए लाइक दिस। ओके, ये आपका क्वाड्स की प्रॉपर स्ट्रेचिंग प्रोवाइड की। मसल्स बहुत स्टिफ हो जाएंगी और अननेसेसरी पेन स्टार्ट हो जाएगा। थोड़े थोड़े से स्टार्ट करना है और फिर उसको ग्रेजुअली बढ़ाते जाना है।